ମୁଁ ଦାସା କଟକରୁ କହୁଛି, ଦାସ ଷ୍ଟୁଡ଼ିଓରୁ। ଆଜିକାର ସବଜେକ୍ଟ ହେଉଛି ୟୁନିଅନ ବଜେଟ, ରାଇଟ। ଏ ଯେଉଁ ବଜେଟ, ଯେଉଁ ୱାର୍ଡ଼ ଏଠି ଅଛି ବଜେଟ, ଏ ବଜେଟ ୱାର୍ଡ଼ଟା ଫ୍ରାନ୍ସରୁ ଆସିଥିଲା, ଫରାସୀ ୱାର୍ଡ଼ଟା। ସେ ୱାର୍ଡ଼ଟା ହେଉଛି ବକେଟ, ମାନେ ବଗେଟ, ବଗଟ, ବଗେଟ। ବଗେଟ ମିନ୍ସ ଗୋଟେ ଲେଦରର ଥଳିକୁ, ବଗେଟ ମିନ୍ସ ଫ୍ରାନ୍ସରେ, ହଁ, ଗୋଟେ ଲେଦରର ଥଳିକୁ, ଚମଡ଼ା ଥଳିକୁ ବଗେଟ ବୋଲିକି କହନ୍ତି। ଆମର ସେଥିପାଇଁ ଦେଖିଥିବ ବଜେଟ ଯେତେବେଳେ ଆସେ ସେତେବେଳେ ଚମଡ଼ା ଥଳିରେ ସେ ବଜେଟ ପୁରା ହେଇକି ଆଗରୁ ଆସୁଥିଲା, ଏବେ କିନ୍ତୁ ସେ ପ୍ରଥା ନାହିଁ, ଗୋଟେ ସୁଟକେସରେ କେତେବେଳେ ଆସୁଥିଲା, ଯାହା ହଉ ଗୋଟେ ଥଳିରେ ସିଏ ଆସେ। ତ ଆମେ ଯିବା ବଜେଟ ଉପରକୁ। ପ୍ରଥମେ କଥା ମନେ ରଖିବ, ଗୋଟେ ଘରର ବଜେଟ କେମିତି ତିଆରି ହୁଏ, ଗୋଟେ ରାଷ୍ଟ୍ରର ବଜେଟ କେମିତି ତିଆରି ହୁଏ। ଗୋଟେ ଘରର ବଜେଟ କେମିତି ତିଆରି ହୁଏ, ବାପା ଗୋଟେ ମାସର ଦରମା ପାଇସାରିଲେ, ଦରମା ପାଇ ଦରମାଟା ଘରକୁ ଆସିସାରିଲା, ତାପରେ ଚିନ୍ତା କରାଯିବ କେଉଁ କେଉଁ ୱେରେ ବା କାହାକୁ କାହାକୁ ପଇସା ଦିଆଯିବ ବା କେଉଁ କେଉଁ ବାଟେ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବ। ଇଏ ହେଉଛି ଗୋଟେ ଫ୍ୟାମିଲିର ବଜେଟ, ପରିବାରର ବଜେଟ। କିନ୍ତୁ ସେଇ ବଜେଟ କଥା ଯଦି ଗୋଟେ ଦେଶ କଥା ଉଠେ, ଗୋଟେ ଦେଶର କେମିତି ବଜେଟ କରାଯାଏ, ଦେଶରେ ଆଗେ ହିସାବ କରାଯାଏ କ'ଣ କ'ଣ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବ, ରାଇଟ। ଆଗେ ହିସାବ କରାଯିବ କ'ଣ କ'ଣ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବ, ତାପରେ ଚିନ୍ତା କରାଯିବ ସେ ପଇସା ସବୁ କେଉଁଠୁ ଆସିବ, କେଉଁଠି ଟ୍ୟାକ୍ସ ଲଗେଇବେ, କେଉଁଠି GST ବଢ଼େଇବେ, କେଉଁଠି GST କମେଇବେ, ଇଏ ସବୁ ଚିନ୍ତା ତାପରେ କରାଯିବ। କିନ୍ତୁ ଆଗେ ଖର୍ଚ୍ଚ ହିସାବଟା ହେଇଯିବ, ଆମେ ଏଇ ଏଇ ଉପରେ ଏତିକି ପଇସା ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବା, ଏବଂ ସେ ପଇସାଟା ଆଣିବା କେଉଁଠୁ, ତାର ବି ହିସାବ ହେବ, ପଇସାଟା କେଉଁ କେଉଁଠୁ ଆସିବ ସେଇଟା ହିଁ ବଜେଟରେ ପାସ୍ ହେବ, କେଉଁଠୁ ପଇସା ଆସିବ ସେ ପଇସାଟା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବ। କିନ୍ତୁ ପରିବାରରେ କ'ଣ ହୁଏ, ପଇସା ଆସିଲା ପରେ ହିସାବ ହୁଏ ଖର୍ଚ୍ଚ କ'ଣ ହେବ। ଦେଶ କଥା ଉଠିଲେ ପଇସା ଆସିନଥା, ଆଗେ ହିସାବ ହେଇଯିବ ଖର୍ଚ୍ଚ କ'ଣ କ'ଣ ହେବ, ତାପରେ ହିସାବ ହେବ ପଇସା କେଉଁଠୁ କେଉଁଠୁ ଆସିବ, ରାଇଟ। ଆମେ ଏବେ ଆସିବା ଫାଷ୍ଟ ବଜେଟ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ଡ। ଭାରତରେ ପ୍ରଥମେ କେବେ ବଜେଟ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ଡ ହେଇଥିଲା, ଏଇଟା ବ୍ରିଟିଶ ପିରିୟଡ଼ରେ ହେଇଥିଲା। ବ୍ରିଟିଶ ପିରିୟଡ଼ରେ ଜଣେ ଇକୋନୋମିକ୍ସ ଥିଲେ, ତାଙ୍କ ନାଁ ହେଉଛି ଜେମ୍ସ ୱିଲସନ୍। ସେଇ କ'ଣ କରିଥିଲେ ନା, ବଜେଟଟା ଭାରତରେ ଲଗେଇଥିଲେ ଏଇଥିପାଇଁ ଯେ ଲୋକଙ୍କ ପାଖରୁ ଟ୍ୟାକ୍ସ ଫ୍ୟାକ୍ସ କଲେକ୍ସନ୍ କରିବା, କଲେକ୍ସନ୍ କରିକି ଲୋକମାନଙ୍କର ମଙ୍ଗଳ ପାଇଁ ଯେଉଁ ଯେଉଁ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟର ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି ସେଇ ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଗୁଡ଼ାକରେ ସେ ପଇସା ଖର୍ଚ୍ଚ ହେବ। ଏହାକୁ ଦୃଷ୍ଟିରେ ରଖି ଫାଷ୍ଟ ବଜେଟ୍ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ଡ କେବେ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ ହେଲା, ଫେବୃଆରୀ 18, 1860। ସେ ଇକୋନୋମିଷ୍ଟଙ୍କର ନାଁ ହେଉଛି ଜେମ୍ସ ୱିଲସନ୍, ଭଲସେ ମନେ ରଖିବ। ନମ୍ବର 2 ଆସୁଛି, ଫାଷ୍ଟ ଆଫ୍ଟର ଇଣ୍ଡିପେଣ୍ଡେଣ୍ଟ ବଜେଟ୍, ଆମ ଦେଶ ସ୍ୱାଧୀନ ହେଲା ପରେ କେବେ ବଜେଟ୍ ପ୍ରଥମେ ଆସିଲା, ସେଟା ହେଉଛି 26 ନଭେମ୍ବର 1947। ସେ ବଜେଟ୍ କିଏ ଆଣିଥିଲେ, ସେ ଫାଇନାନ୍ସ ମିନିଷ୍ଟର କିଏ, ସିଏ ହେଉଛନ୍ତି ଆର୍ କେ ସାନ୍ମୁଖାମ୍ ସେଥି, ନାଁଟା ମନେ ରଖିବ। ଏଇ ଲୋକ ପ୍ରଥମେ ବଜେଟ୍ ଆଣିଥିଲେ, ଫାଷ୍ଟ ବଜେଟ୍ ଇନ୍ ଇଣ୍ଡିଆ, ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ପାର୍ଲାମେଣ୍ଟରେ ଯେଉଁ ବଜେଟ୍ ଆଣିଥିଲେ ଫାଷ୍ଟ, ଏଇ ଲୋକ ଇଏ ଫାଇନାନ୍ସ ମିନିଷ୍ଟର ଥିଲେ କାହା ଟାଇମ୍ରେ, ଜବାହରଲାଲ ନେହେରୁଙ୍କ ଟାଇମ୍ରେ ହେଲା। ଏଇ ଗୋଟେ କଥା କହିଦେଉଛି ଯେ ଇଣ୍ଟରିମ୍ ବଜେଟ୍ କାହାକୁ କୁହାଯାଏ। ମନେକର ଇଲେକ୍ସନ୍ ବର୍ଷଟା, ଯେଉଁ ବର୍ଷ ଇଲେକ୍ସନ୍ ହେବ, ମନେକର ମେ ମାସରେ କି ଜୁନ୍ ମାସରେ ଇଲେକ୍ସନ୍ ହେବ, ଆମର ବଜେଟ୍ଟା କେବେ ହେବ, ଫେବୃଆରୀରେ ହେବ। ତେଣୁ ଫେବୃଆରୀରେ ଯେଉଁ ବଜେଟ୍ ହେବ, ମନେକର ଇଲେକ୍ସନ୍ଟା ଅଛି ଜୁନ୍ରେ ହେବ, ତା'ମାନେ ଜୁନ୍ରେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟଟା ଭାଙ୍ଗିଯିବ। ଜୁନ୍ରେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟଟା ଭାଙ୍ଗିଗଲେ ଗୋଟେ ନୂଆ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ପୁଣି ଫର୍ମ ହେବ, ତେଣୁକରି ଏଇ ଯେଉଁ ଶେଷ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ, ଯେଉଁ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟଟା ଭାଙ୍ଗିବ, ଯେ ଇଲେକ୍ସନ୍ ଯେଉଁ ବର୍ଷ ଅଛି, ସେଇଥିପାଇଁ 2-4 ମାସିଆ କି 5-6 ମାସିଆ କି ଯେଉଁ ମାସ ଗ୍ୟାପ୍ ଅଛି ଯେତିକି ମାସ ଇଲେକ୍ସନ୍ ହେବାକୁ, ସେତିକି ପାଇଁ ଯେଉଁ ବଜେଟ୍ଟା ତିଆରି ହୁଏ ସେଇଟାକୁ କୁହାଯାଏ ଇଣ୍ଟରିମ୍ ବଜେଟ୍। ଏକଥା ଭଲସେ ମନେ ରଖିବ, ଇଲେକ୍ସନ୍ ଇୟର୍ରେ ଇଣ୍ଟରିମ୍ ବଜେଟ୍ ଆସେ, ବୁଝିହେଉଛି। ତାପରେ ପଦକୁ ଆସିବା Article 112ରେ, ତମେ ଆଗକୁ କଥା ମନେ ରଖିବ, ଆମ ସମ୍ବିଧାନରେ କେଉଁଠି ଲେଖାଯାଇ ନାହିଁ ବଜେଟ୍, BUDGET ବଜେଟ୍ ୱାର୍ଡ଼ ସମ୍ବିଧାନରେ ନାହିଁ। ସମ୍ବିଧାନରେ କ'ଣ ଅଛି, Article 112ରେ ଅଛି ଆନୁଆଲ୍ ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ୍ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ, ବୁଝିହେଉଛି। ସେଠି ବଜେଟ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଇନି, କେଉଁଠି, ଆମ ସମ୍ବିଧାନରେ, ସମ୍ବିଧାନରେ କ'ଣ କ'ଣ କୁହାଯାଇଛି, ଆନୁଆଲ୍ ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ୍ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ, ବାର୍ଷିକ ପଇସାପତ୍ର ଜନିତ ଷ୍ଟେଟମେଣ୍ଟ, ଆମେ ତାକୁ କହୁଛୁ ବଜେଟ୍। ଏ ବଜେଟ୍ କେବେ ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ ହୁଏ ନା, ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡ୍ୟୁସ୍ ଫାଷ୍ଟ ୱାର୍କିଂ ଡେ ଅଫ୍ ଫେବୃଆରୀ,
फेब्रुवारी मासर जोटा प्रथम वर्किंग डे सेई वर्किंग डे तार वर्किंग डे रे कोन हुए बजेटटा इंट्रोड्यूस हुए पार्लियामेंट बुझियो छ तब रसी गवर्नमेंट मर्ज्ड रेलवे बजेट एंड यूनियन बजेट इन 2017 कथाटा मन रख 2017 इट इज एस्टिमेट ऑफ गवर्नमेंट रिसीव्ड एंड एक्सपेंडिचर इन ए फाइनेंशियल ईयर कथाटा सुन ठीक है रेलवे बजेट सेपरेट हेथिला 1924 रे माने यूनियन बजेट अलगा रेलवे बजेट अलगा ए भलिया सेपरेशन केबे हेथिला 1924 रे हेथिला काई के हेथिला जे रेलवे को डेवलप करबा पई रेलवे टा जिमती डेवलप हबो दिस इज द लाइफलाइन ऑफ द कंट्री उटा कंट्री रो लाइफलाइन होजी रेलवे सेही दृष्टिकोण कोन करा गला जे एक्वाथ रिपोर्ट उटा एक्वाथ बोली जने इकोनॉमिक्स छथि तांकर रिपोर्ट को कोआ जाउची एक्वाथ रिपोर्ट ए रिपोर्ट टा पई ए कमिशन ई जो कमिशन टा सेटअप हेथिला 1920 आ 21 रे ता डिसीजन टा से देला 1924 रे एवं 1924 रे यूनियन बजेट आ रेलवे बजेट अलग अलग हे जाइथला बुझियो छी हेटा अलग अलग होतला एबे किंतु अलग अलग होनी एबे यूनियन बजेट रेलवे बजेट सांगरे होछि बुझियो छी केबे थारो ना छपा देला 1924 थारो मिगे जे अक्वा रिपोर्ट जो स्टेटमेंट देइथला मीटिंग ना बसथला 1920 रु 21 पर्यंत कोला जे भाई तबे आछे बजेट ता कोन इट इज अ टाइप ऑफ मनी बिल बजेट गुटे मनी बिल बजेट ता कोन हम पैसा कोटु आसीबो पैसा किमती खर्च होबो एई कथा बजेट रे डिस्कशन हवा डिस्कशन उंति पार्लियामेंट रे मतलब कथा है जी इट इज अ टाइप ऑफ मनी बिल आ बजेट ता मनी बिल मनी बिल को आर्टिकल ले अछि आर्टिकल 110 रे ए विषय रे आगु डिस्कशन आइ सारछि आ क्लास रे मनी बिल कंटेंट्स ए जो बजेट गुटे मनी बिल बजेट गुटे मनी बिल ये कोन कंटेन करे सब सबुडा को मनी बिल हो बजेट गुटे मनी बिल बुझियो छी कंटेंट्स दि टैक्सेशन लोक मान जे सु टैक्स देबे हमें जो जीएसटी दउछु समस्त जे जे कॉर्पोरेट टैक्स विभिन्न प्रकार टैक्स इनकम टैक्स वैरायटी ऑफ टैक्स अछि जो टैक्स हमें दउछु रेवेन्यू जति कि राजस्व सरकार आदाय करछंती एंड एक्सपेंडिचर एवं सरकार जो पैसा खर्च करिवे से पैसा सरकार आनिले कोटु ना से पैसा गुडा को कंसोलिडेटेड फंड रे अछि ए विषय रे आगो क्लास रे आलोचना आइछि जे हमर जो टैक्स फैक्स सब कलेक्शन है कि जाउछि ये सीधा जाई कि कंसोलिडेटेड फंड रे रोच ए विषय आगुरु आलोचना हेई सकछि कंसोलिडेटेड फंड तापर आसी प्रोसेस ऑफ इंट्रोडक्शन ए कथा होची बजेटटा पार्लियामेंट रे सॉरी बजेट सबले बन्द छिवो बजेटटा लोकसभा रे ही इंट्रोड्यूस हबो माने रखिवो बजेटटा अर्थमंत्री इंट्रोड्यूस करिवे लोकसभा रे केवल लोकसभा रे हेई पारिबो बजेटटा को स्पीकर चिन्हिबे एटा एटा गुटे मनी अकॉर्डिंग टू मनी बजेट बा मनी बोली नुह ए चिन्हिबार क्षमता कार अछि वाचस्पति कर अछि बा स्पीकर कर अछि किंतु हमर जो फाइनेंस मिनिस्टर हमर जो अर्थमंत्री से मनी बिल आनिबा आगरु मनी बिल आनिबा आगरु पार्लियामेंट लोकसभा से से प्रेसिडेंट पाखरु ऑर्डर पाइथिबे बा प्रेसिडेंट को जणैथिबे जे हमके दिन मनी बिल लोकसभा को आसीबो प्रेसिडेंट ता ऊपर हां कहिबे ता प्रेसिडेंट असाइन करिबे ता सिग्नेचर करिबे ता परे मनी बिल ता आसीबारिबो ता माने पूरा कथा डाला प्रेसिडेंट कर परमिशन दरकार मनी बिल ता फाइनेंस मिनिस्टर लोकसभा रे ही आगत करिबे राज्यसभा रे नुह लोकसभा रे आगत कले सेई बिल ता मनी बिल कि मनी बिल नुह ए कथा स्पीकर चिन्हिबे ए तीन जन कर काम विषय रे डिस्कशन कर दे एडी आसबे इट इज अ टाइप ऑफ मनी बिल कंटेंट्स द टैक्सेशन रेवेन्यू टैक्स टैक्स कोड आसीबो सरकारकर टैक्स छाडी कि अन्यन्य रेवेन्यू भी आसे टंका आसे सरकार पाकु यो ता रेवेन्यू एंड एक्सपेंडिचर एवं ए टंका गुडा कोठु आसीबो केमिति आसीबो आ खर्च केमिति हबो को कोठु आसी पैसा ता खर्च हबो सेई जो पैसा ता आसी कि कंसोलिडेटेड फंड रे रहिछ बुझियो छी तब आसीबा प्रोसेस ऑफ इंट्रोडक्शन तबे ये एआर इंट्रोडक्शन केमती हुए कार बजेट केमती इन लोकसभा में लोकसभा रे काही क्यों हुए राज्यसभा रे काही क्यों नहीं ना राज्यसभा रे होचनी सिलेक्टेड मेंबर्स फ्रॉम डिफरेंट स्टेट्स से माने डायरेक्टली इलेक्टेड नहंती किंतु लोकसभा रे जो मेंबर माने से माने डायरेक्टली इलेक्टेड बाय द पीपल ऑफ इंडिया
तेणु खर्च बार्च पैसा कथा से माने ही बुझे जो माने डायरेक्टली इलेक्टेड हो जाने किए ना लोकसभा जो सदस्य माने अच्छा से माने बाय फाइनेंस मिनिस्टर जो कथा कहीदे फाइनेंस मिनिस्टर को कौन करेंगे आने प्रशस बजेटा किए आने फाइनेंस मिनिस्टर आने पार्लियामेंटरी कमिटी एवं जो आने ये बजेटा नहीं आसे से बजेटा कौन हम देख गोटे अच्छी एस्टिमेट कमिटी गोटे एस्टिमेट कमिटी केमती हम देख ये आगे कौन हम देख एस्टिमेट कमिटी किए गोटे कमिटी अच्छे मुझे जो पढ़े तुम लोकसभा कमिटी गुड़ाक से कहि खाली बर्तमान एस्टिमेट कमिटी ये कथा मन रख जो फाइनेंशियल कमिटी किए ना एस्टिमेट कमिटी किए ना एस्टिमेट कमिटी मानते जे हिसाब पत्र कर सी हूँ एस्टिमेट कमिटी सब मन रख एस्टिमेट कमिटी केवल लोकसभा मेम्बर्स मैंने सभ्य ही था राज्यसभा मेम्बर्स ता भितर न था कहीं सीटा हूँ पैसा पत्र जनित जिनसटा तेनाली जो मैंने डायरेक्टली इलेक्टेड होती एस्टिमेटेड कमिटी रही पारे केवल लोकसभा सदस्य मन रख कमिटी जो पढ़ेगी डिटेल डिस्कसन हवा कौन है प्रोसेस बाई फाइनेंस मिनिस्टर पार्लियामेंट्री कमिटी एस्टिमेट कमिटी तरह पार्लियामेंट्री कमिटर कमिटर कौट बजेट प्रोसेस हम ना एस्टिमेट कमिटी प्रोसेस हम बजेटा तापर कौन हो डिस्कसन तेज कौन है बर्तमान कथा बुझ बर्तमान कौन हम बर्तमान बजेटा फाइनेंस मिनिस्टर नहीं कि आसने बजेटा आकसभा प्लेस करदे लोकसभा तीन चार दिन भितर बजेटा प्लेस होजेटा जो तीन चार दिन प्लेस हो बजेट्र जो खर्च हिसाब अच्छी जो इनकम हिसाब अच्छी जो आमर मनकर फाइनेंस मिनिस्टर कर जो जो माने जो ये जो बजेट या हुए बजेटा कौ मैंने या करती बजेटा एक्चुअली किए मैंने फाइनेंस मिनिस्टर था तार भितर डिफरेन्ट आईएएस अफिसर थे जो मैंने थे सब गोटे कमिटी अच्छी बुझी तमें से कौन बा फाइनेंस कमिशन पार्लियामेंट्री कमिटी मैंने कौन है बर्तमान चार पाँच दिन बजेटा प्लेस होगा प्लेस होगा से बजेटा पलेब पार्लियामेंट्री कमिटी की से पार्लियामेंट्री बहुत गुड़ा कमिटी अच्छी ता भर गोटे कमिटी की जीव सी हूँ एस्टिमेट कमिटी से कमिटी जा हम कौन ये जो हिसाब पत्र करते आम आसे कौन जो बजेट आसे से कौन गोटे मन रख फाइनेंस मिनिस्टर सबू स्टेट्र जो मिनिस्टर मैंने अच्छा स्टेट्र चिफ अच्छा स्टेट्र चिफ किए चिफ मिनिस्टर समस्त पाकु लेटर करके पचारे कह रिक्वायरमेंट अच्छी कह रोटे वर्ष गोटे फाइनेंस कह रिक्वायरमेंट अच्छी से अनुसार सबू स्टेट्रु सब यूनियन टेरिटोरी जीव हिसाब जो आम खर्च मान यस आमको दरकार हेड्रे पैसा आमर खर्च हम ये कथाटा कौटी सबू स्टेट तुम सब यूनियन टेरिटोरी सब सब आसिक हिसाबा पहुँचे कौटी तापर बजेटा या बजेट छोटिया कथा कौन बजेटा या बजेट कौन हुए बजेट याबार छस आगु बजेट मन आज आसब बजेट छस आगु प्रोसेसिंग स्टार्ट हुए स्टेट मान को चिठी लिखा जाए तुम कौन कौन दरकार से मैंने चिठीर आंसर दिखती आमर ये जिनस दरकार ये पैसा दरकार सेटा गोटे बसे बसे मीटिंग रे सेटा पुणी फाइनालाइज हुए केमती ना फाइनेंस मिनिस्टर अध्यक्षत जदि किसी किसी गंडगोल फंडगोल बाहर भितर ईटा नब सी सेटा नब से जगह फाइनेंस मिनिस्टर जा राष्ट्र सरी प्रधानमंत्री सहित कनसल्ट हो पारे ये जिनस भी अच्छी ये जिनस एमती हूँ प्रधानमंत्री की से पचारि पारे ताला बजेट आसिक चार पाँच दिन पड़गला आसिक लोकसभा से सीधा पल बजेटा कौटी एस्टिमेट कमिटी को कहीं से हिसाब हम कौ कौ स्टेट्र प्रकृत कौन कौन दरकार निहाती कौटा नहले नहब से जिनसटा को एस्टिमेट कमिटी हिसाब करी दिन भितर फाइनाली गोटे बजेट रूप से बुझी जे ये बजेटा प्लेस हाँ तापर कौन एस्टिमेट कमिटी तापर से जो एस्टिमेट कमिटी जो पठेगा फाइनाल करसन हम कौटी लोकसभा लोकसभा डिस्कसन है कि मनी बिल कौटी जाए राज्यसभा को राज्यसभा मनी बिलटा चौदह दिन पर्यटन हो पार चौदह दिन भितर राज्यसभा पास कले ठीक अच्छी पास नक भी लोकसभा से बिलटा पास हो चौदह दिन भितर तेना राज्यसभा को चौदह दिन टाइम दि जाइए से बिलटा उपरे डिस्कसन से पारे बुझी कौन हो डिस्कसन एंड भोटिंग एंड भोटिंग डिस्कसन है भोटिंग है भोट उठे ये गोटे कथा मन रख जदि
ଗୋଟେ ବଜେଟ୍ ଭୋଟିଂରେ ମେଜରିଟି ପାଇଲାନି ବା ବଜେଟ୍ଟା ମାନେ ଲୋକସଭାରେ ପାସ୍ ହେଇପାରିଲାନି, ତାର ଅର୍ଥ ହେଇଗଲା ସରକାରଙ୍କ ପାଖରେ ମେଜରିଟି ନାହିଁ, ତାର ଅର୍ଥ ହେଇଗଲା ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଭାଙ୍ଗିଯିବ ଯଦି ବଜେଟ୍ ପାସ୍ ନହେଲା, ବୁଝିହେଉଛି? ତାମାନେ ଭୋଟିଂ ଡିମାଣ୍ଡ ଫର୍ ଗ୍ରାଣ୍ଟ, ସେଠି ଯେଉଁ ଭୋଟିଂ ଡିସ୍କସନ୍ ହେବ, ଭୋଟିଂ ହେବ, ସେଠି ସମସ୍ତେ ଡିମାଣ୍ଡ କରିବେ କେତେ କେତେ ପଇସା ଦରକାର, ବା ଯେଉଁ ଡିମାଣ୍ଡ ଫର୍ ଗ୍ରାଣ୍ଟ ଡିମାଣ୍ଡ ହେବ, ଏଇ ପଇସା ଦରକାର, ଇଏ କହିବ ମୋର ଏତେ ପଇସା ଦରକାର, ସେ କହିବ ମୋର ଏତେ ପଇସା ଦରକାର, ସେଇଠି ଗୋଟେ ଆସୁଛି। ତାପରେ ଆସିବ କଟ୍ ମୋସନ। କଟ୍ ମୋସନରେ ଆର କ୍ଲାସ୍ରେ ମୁଁ ପଢ଼େଇ ଦେଇଥିଲି ଯେ କେଉଁ କଟ୍ଟା ଟଙ୍କାଟାରେ ପହଞ୍ଚିବ, କେଉଁ କଟ୍ଟା ଆସିକି 100 ଟଙ୍କାରେ ପହଞ୍ଚିବ, କେଉଁ କଟ୍ଟା କମେଇ ଦିଆଯିବ, ଏ ବିଷୟରେ ଗତ କ୍ଲାସ୍ରେ ଡିସ୍କସନ୍ ହେଇଯାଇଛି। ତାମାନେ ଭୋଟିଂ ସରିବ, ତାପରେ କ'ଣ ହେବ, କଟ୍ ମୋସନ ଆସିବ ଯେ କେଉଁଟାର ପଇସା କମେଇ କିଏ ଦେଇପାରିବ, କେଉଁଟାର ମନେକର ଇକ୍ୱାଲି କମେଇ ଦେଇପାରିବ, ମନେକର 5000 କୋଟି ଗୋଟେ ଏଷ୍ଟିମେଟ୍ ହେଇଛି, ତାକୁ କମେଇ ଦେଇପାରିବ ନା, ଏଇଟା 5000 କୋଟି ନୁହେଁ 2000 କୋଟି ରହିଯିବ, କି 5000 କୋଟି ନୁହେଁ 6000 କୋଟି ଲାଗିବ। ସୋ 6000 କୋଟି ଲାଗିଲେ ଏଇଟା କଟ୍ ନୁହଁ, କଟ୍ ମାନେ ହେଉଛି କମିବ। ତାମାନେ କଟ୍ ମୋସନ ଆସିବ, କଟ୍ ମୋସନ ଆସିଲା ପରେ ବିଲ୍ଟା ସେଉଠୁ ପାସ୍ ହେଇଯିବ। ସରକାରଙ୍କର ଯଦି କିଛି ଆଉ କିଛି ପଇସା ଦରକାର ବଜେଟ୍ ଭିତରେ ସେଇ ଟାଇମ୍ରେ, ତେବେ ସେ ଆପ୍ରୋପ୍ରିଏସନ୍ ବିଲ୍ ଆଗରୁ ତାକୁ ପାସ୍ କରିବା ଦରକାର। ଯଦି ଆପ୍ରୋପ୍ରିଏସନ୍ ବିଲ୍ଟା ହେଇଗଲା, ସରକାର ଆଉ ବିଲ୍ ପାସ୍ କରିପାରିବେନି ପଇସା ପଇସା ପାଇଁ। ତେଣୁ ଆପ୍ରୋପ୍ରିଏସନ୍ ବିଲ୍ ହେବା ଆଗରୁ ସରକାରଙ୍କର ଆଉ ଯଦି କେଉଁଠି କ'ଣ ପଇସା ପତ୍ର ଦରକାର ଅଛି, ସେ ସେଇଠି ପାସ୍ କରେଇ ନେବେ, କରେଇ ନେଇ ସାରିଲା ପରେ ସେଇଟା ହେଇଯିବ ଆପ୍ରୋପ୍ରିଏସନ୍ ବିଲ୍। ଆପ୍ରୋପ୍ରିଏସନ୍ ବିଲ୍ର ଅର୍ଥ ହେଉଛି ଏବେ ପଇସାଟା ଖର୍ଚ୍ଚ ପାଇଁ ଦେଇ ଦିଆଯିବ, ପଇସାଟା ସବୁ ଷ୍ଟେଟ୍କୁ ବା ୟୁନିଅନ୍ ଟେରିଟୋରିକୁ ଆଲୋକେଟ୍ କରିଦିଆଯିବ ବା ବାଣ୍ଟି ଦିଆଯିବ, ଯାହାର ଯେଉଁ ଅନୁସାରେ ହେଇଛି। ତାପରେ ଭୋଟ୍ ଅନ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ, ଭୋଟ୍ ଅନ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍, ପରୀକ୍ଷାରେ ପଡ଼େ, ଠିକ୍ରେ ବୁଝ। ସ୍ପେସିଆଲ୍ ପ୍ରୋଭିଜନ୍ ଟୁ ୱିଡ୍ର ମନି, ଭାବ ପଡ଼ିଯାଉଛି ମନି, ହ୍ୱେନ୍ ନେକ୍ସଟ ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ୍ ବଜେଟ୍ ନଟ୍ ରିଲିଜ୍ ଅର୍ ଇଲେକ୍ସନ୍ ଆର୍ ଅଣ୍ଡର ହୁଏ। ଦୁଇଟା କଥା ଏଠି ଦେଇଛି, ଦେଖ ମନେକର ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ୍ ବଜେଟ୍ଟା ଆହୁରି 2 ମାସ ଅଛି, ମନେକର ଫେବୃଆରୀ ହେଉଛି, ମନେକର ଡିସେମ୍ବରରେ ମାନେ ଫେବୃଆରୀ ପୂର୍ବରୁ ଯେଉଁ ଡିସେମ୍ବରରେ ସରକାର ଭାବିଲେ ଏତିକି ପଇସା ହେବ ନାହିଁ, ଅଧିକା ପଇସା ଦରକାର ହେବ, ସରକାର ଭାବିଲେ, ଗୋଟେ କେସ୍। ଦ୍ୱିତୀୟ କେସ୍ ହେଉଛି ମନେକର ଇଲେକ୍ସନ୍ଟା ଆଗକୁ ଅଛି, ଇଲେକ୍ସନ୍ଟା ଆଗକୁ ଅଛି, ତେଣୁ ଇଲେକ୍ସନ୍ ଯେଉଁ ଆଗକୁ ଅଛି ସେ ଭିତରେ ମନେକର ଆମର ବଜେଟ୍ ତିଆରି ହେଉନାହିଁ, ବଜେଟ୍ ମନେକର ତିଆରି ହେବାର ସେସନ୍ ନାହିଁ, ସେ ଜାଗାରେ ଟଙ୍କା ଦରକାର ହେଉଛି, ମାନେ ଇଲେକ୍ସନ୍ ପିରିୟଡ଼ ଆଗକୁ ଇଲେକ୍ସନ୍ଟା ଅଛି, ତେଣୁ ବଜେଟ୍ ତ ହେଇପାରିବନି, ଯଦି ହେବ ଇଣ୍ଟରିମ୍ ବଜେଟ୍ ହେବ, ତେଣୁ ସେଇ ପିରିୟଡ଼ରେ ଯଦି ସରକାରଙ୍କର କିଛି ପଇସା ଦରକାର ହୁଏ କିମ୍ବା ନେକ୍ସଟ ନା ଗତ ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ ବଜେଟ୍ ଯାଇଥିଲା, ଆସନ୍ତା ଫାଇନାନ୍ସିଆଲ ବଜେଟ୍ ଆସିନାହିଁ, ତାର ମଝାମଝି ପିରିୟଡ଼ରେ ପଇସା ଦରକାର ହେଉଛି କିମ୍ବା ଇଲେକ୍ସନ୍ ଅଛି, ସେ ଜାଗାରେ ସରକାର ତ ଭାଙ୍ଗିଯିବ କି ଆଉ ଗୋଟେ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହେବ କି ସେଇ ସରକାର ହେବ, ସେଇ ଟାଇମ୍ରେ ଯେଉଁ ପଇସାଟା ଦରକାର ହୁଏ ସେଇଟାକୁ କହନ୍ତି ଭୋଟ୍ ଅନ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ। ଏଇଟା ଆର୍ଟିକିଲ୍ 116ରେ ଅଛି, ତେଣୁ ସରକାରଙ୍କୁ ସେ ସରକାରଙ୍କ ପାଖରେ ସେ ସ୍ପେସିଆଲ୍ ପ୍ରୋଭିଜନ୍ ଅଛି, ଟୁ ୱିଡ୍ର ଦି ମନି, ଟଙ୍କାକୁ ୱିଡ୍ର କରିପାରିବେ ୱିଦାଉଟ୍ ଦ ଆସେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଦି ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟ, ପ୍ରେସିଡେଣ୍ଟଙ୍କ ଆସେଣ୍ଟ ଦରକାର ନାହିଁ। ତାପରେ ଆସୁଛି ଏଇଠି ଦେଖ, ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଇଏ ଯେଉଁ ବଜେଟ୍ କଥା ସରିଗଲା, ଏଠି ଏବେ କଥା ହେଉଛି ଫଣ୍ଡ କେତେ ପ୍ରକାରର ଅଛି, ଆମର ଆକାଉଣ୍ଟ ଯେଉଁ ପଇସା ଯେଉଁ ଅଛି ସେ କେଉଁ କେଉଁ ଫଣ୍ଡରେ ଅଛି ଦେଖିଦିଅ। ଟାଇପ୍ସ ଅଫ୍ ଫଣ୍ଡ ଗୋଟେ ହେଉଛି କନସୋଲିଡେଟେଡ୍ ଫଣ୍ଡ, ଏଇଟା ଆର୍ଟିକିଲ୍ 266(1)ରେ ଅଛି, କ୍ଲଜ୍ 1, 266 ଆର୍ଟିକିଲ୍, ସେ ଆର୍ଟିକିଲ୍ର 1 ନମ୍ବର କ୍ଲଜ୍ରେ ଅଛି କନସୋଲିଡେଟେଡ୍ ଫଣ୍ଡ। ତାପରେ ଆସ ପବ୍ଲିକ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ କେଉଁଠି ଅଛି, ନା ଆର୍ଟିକିଲ୍ 266 ତା କ୍ଲଜ୍ 2ରେ ପବ୍ଲିକ୍ ଆକାଉଣ୍ଟ କମିଟି ଅଛି, ବୁଝିହେଉଛି? ଏବେ ଆସ କଣ୍ଟିଜେନ୍ସି ଫଣ୍ଡ, ଏଇଟା 267 ଆର୍ଟିକିଲ୍, 3ଟା ଆର୍ଟିକିଲ୍ କି ମନେ ରଖିବ, ମୋଷ୍ଟ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଫର୍ ଦି ଏକ୍ଜାମ୍। ଆସିବା ଏବେ କନସୋଲିଡେଟେଡ୍ ଫଣ୍ଡ କ'ଣ, ଅଲ୍ ଟ୍ୟାକ୍ସେସ୍, ଯେତେ ପ୍ରକାର ଟ୍ୟାକ୍ସ ଦେଶରୁ ଆଦାୟ ହେଲା ବାଇ ଦି ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ, ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ଆଦାୟ କଲା ଯେତେ ପ୍ରକାର ଟ୍ୟାକ୍ସ, ଲୋନ୍ସ, ସରକାର ଗୋଟେ ଜାଗାରୁ ଲୋନ୍ ଆଣିଛନ୍ତି, ଲୋନ୍ କେଉଁଠୁ ଆଣିଛନ୍ତି ମୁଁ ଏକ୍ଜାମ୍ପଲ୍ ନେଇଛି, IMF, IMFର ପୁରା ଫୁଲ୍ ଫର୍ମ ଇଣ୍ଟରନ୍ୟାସନାଲ୍ ମନିଟାରୀ ଫଣ୍ଡ, ଆନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ମୁଦ୍ରା କୋଷ। IMF କ'ଣ କରେ ମୁଁ ଟିକେ ତମକୁ କହିଦେଉଛି, IMF ଗୋଟେ 2ଟା କେସ୍ରେ ଲୋନ୍ ଦିଏ, କେତେ ମାନେ ମେନ୍ କେସ୍ଟା କେଉଁଟା, ଯଦି ଗୋଟେ କଣ୍ଟ୍ରିର
बजेटरी डेफिसिट हबो बजेट रे माने कर 5000 कोटी टका बजेट रे खर्च हो गछि डेफिसिट हेगला माने 4500 कोटी हला आ 500 कोटी टका आधा हे पालानी टैक्स पे से जगह रे कोन हुए आईएमएफ रु बजेटरी पाई बा बजेटरी डेफिसिट पाई आईएमएफ रु उटा शॉर्ट टर्म लोन होना जाय एटा लॉन्ग टर्म नो सेटा होची शॉर्ट टर्म अल्प दिने सुझुजी दा किंतु ए जो वर्ल्ड बैंक कथा लेखी जी वर्ल्ड बैंक जो लोन आसे से हमरो इंफ्रास्ट्रक्चर पाई आसे इंफ्रास्ट्रक्चर पाई आसे माने तुमे कोन बुझछो रेलवे लाइन तयारी होबा एनएस तयारी होबा रिपेयर होबा नो रिपेयर होबाटा नो किंतु पूरा नुवा लाइन तयारी होबो नुवा रोड तयारी होबो किबो नुवा जिंस तयारी होबो ए जिंसटा कोंती इंफ्रास्ट्रक्चर वर्ल्ड बैंक कोन करे 20 वर्ष 25 वर्ष 30 वर्ष पाई इंफ्रास्ट्रक्चर लोन दिए एई जो लोन पैसा आसे हम देश को आसीले ये कोट रहे ना ए कंसोलिडेटेड फंड रे रहे एट लेखी छी लोन्स फ्रॉम आईएमएफ वर्ल्ड बैंक और ग्रांट्स ग्रांट्स माने को कंट्री माने करो हमकु दान कर छी किछि पैसा मई माने कर अमेरिका कोरोना टाइम रे किछि दान कर छी कि अन्य को कंट्री किछि दान कर छी से पैसा उठा छी ग्रांट पैसा ये सब गुडा को कंसोलिडेटेड फंड रे रहे नंबर 2 रे आसी मनी ड्रॉन बाय पार्लियामेंट रे अप्रूवल कंसोलिडेटेड फंड रु पैसा उठेबा को हेले लोकसभा राज्यसभा रु परमिशन दरकार ता माने मनी ड्रॉन बाय पार्लियामेंट्री अप्रूवल पार्लियामेंट अप्रूवल नदला पर्यंत टंका उठेइ पारिबो नाही पार्लियामेंट रा अप्रूवल कहले लोकसभा अप्रूव हबो राज्यसभा अप्रूव हबो राष्ट्रपति अप्रूव हबो ता माने से कोजी पार्लियामेंट्री अप्रूवल माने पार्लियामेंट्री अप्रूवल माने ठीक से कहबा को जाउ छी पार्लियामेंट्री अप्रूवल माने ए माने समस्त अप्रूव करिवे ता परे आसी सीएजी ऑफ इंडिया कैन ऑडिट द फंड कंट्रोलर ऑडिटर जनरल ये होचोती हिसाब रक्षक हिसाब रखंती के कोन कला हिसाब रखंती केते पैसा खर्च होला केते पैसा आइला ए डिपार्टमेंट होची से सीएजी ऑफ इंडिया कैन ऑडिट द फंड ए जो फंड अछि आकु कंट्रोलर ऑडिटर जनरल जत्ते बेले चाहिबो ताकु ऑडिट करि पारिबो के करि पारिबो या से अधिकार अछि आज जाति की पब्लिक अकाउंट कमिटी के धम आदिल कते अछि 266 टू कहली क्लास 2 रे अछि ऑल अदर पब्लिक मनी ए जो मनी बड़ा रही वाला ऑल अदर पब्लिक मनी तुम तो बेसी अदर पब्लिक मनी माने सब तो मनी आसी वाला ना सब मनी आसला बैंक सेविंग अकाउंट सरकार बैंक सेविंग अकाउंट रे पैसा भी रखी सरकार कर पैसा अछि आ कोन अकाउंट प्रोविडेंट फंड ए जो चाकरिया माने अछथि ताकर सरकार गुटे पैसा काटि के रखंती सेटा होची प्रोविडेंट फंड से पैसाटा कोन रहियो पब्लिक अकाउंट कमिटी रे पैसा फंड पोस्टल इंश्योरेंस सरकार जदि किछि पोस्टल इंश्योरेंस करचंती से पैसाटा भी पब्लिक अकाउंट रे रहिबो तापर आसी नेशनल कैलामिटीज एक्सपेंडिचर फॉर फिक्स्ड डायरेक्शन ई सब पैसा जो खर्च हुए ये नेशनल कैलामिटी फ्लड हला कि गुटे किछि कैलामिटीज हला भूमिकंप हला अर्थक्वेक हला किछि भी हला से जगह रे कोन हबो ना गोटिए निर्दिष्ट डायरेक्शन भाई कोन ठीक रे मन रखिबो गुटे फिक्स्ड डायरेक्शन भाई एतो पैसा आसी बारिबो कहतु ना पब्लिक अकाउंट कमिटी रो पैसाटा आसी बारिबो तापर आसी गवर्नमेंट डज नॉट नीड परमिशन टू टेक एडवांस गवर्नमेंट डज नॉट नीड गवर्नमेंट पाखरु किछि परमिशन दरकार नाही टू टेक एडवांस सरकार जदि चाहिबे सेतु पैसा आनिबे कहतु पब्लिक अकाउंट रो सरकार को कोनोसी केही परमिशन देवार आवश्यकता नाही तापर आसी सीएजी ऑफ इंडिया ऑडिट ऑल एक्सपेंड फ्रॉम दिस फंड एक्सपेंडिचर फ्रॉम दिस फंड जो सीएजी रहिले ऑफ इंडिया जो सीएजी रहिला ये कोन करिवो से जो फंडटा थिवो ता जो पैसा खर्च होउची ताकु से सीएजी ऑडिट करि पारिवो तमे जानि कि रखिवो तीनटा सारा ऑडिट करि पारिवो के सीएजी गलाटा एठी आसीला कंटिजेंसी फंड कंटिजेंसी फंड भीतर आगो डिस्कशन होई छ तम सागर एटा को आर्टिकल रे अछि ना आर्टिकल 267 रे एटा गुटे इमर्जेंसी फंड गुटे हटा दरकार पडियाला इमर्जेंसी फंड केमिति इट इज इमर्जेंसी फंड ऑफ इंडिया तम जदि क्वेश्चन ने पचरा जाय इमर्जेंसी फंड ऑफ इंडिया किए ना कंटिजेंसी फंड जे कोनोसी इमर्जेंसी रे से फंड रु पैसा आसे इट्स कॉर्पस कॉर्पस माने होची कंटेंट 500 क्रोर्स ता माने कंटिजेंसी फंड रे 500 कोटी टका रहे एबे किंतु 2005 मसिया पर्यंत 50 कोटी टका रहुतला
2500 परे ताकु 500 कोटी टंका कर दिया जाइछि काहाकु कंटिजेंसी फंड को ए विषय आगुर कहि सारछि कंसोलिडेटेड फंड रु कंटिजेंसी फंड को पैसा आसे माने कर 500 कोटी अछि गुटे आडे 300 कोटी खर्चबा कोटी दे दे दिया गला कोनो असुविधा आइछि बनि हाइछि 300 कोटी दे दिया गला से 200 कोटी रहला से सांगे सांगे कोन हबो कंसोलिडेटेड फंड रु आउ 300 कोटी एटिक पळे आसीबो सब बेले 500 कोटी थिबो कोडा कंटिजेंसी फंड तापरे फाइनेंस सेक्रेटरी होल्ड दिस फंड बिहाफ ऑफ द प्रेसिडेंट ए जो फंड ता कहां पाखरे अछि मनने रखिबो क्वेश्चन ताकु फाइनेंस सेक्रेटरी को पाखरे अछि से राष्ट्रपति को तरफ रु माने राष्ट्रपति ताकु नियुक्ति दै जति तांको तरफ रु फाइनेंस सेक्रेटरी होल्ड दिस फंड ए फंड ता रहे कहां पाखरे फाइनेंस सेक्रेटरी पाखरे फंड ता रहे कहां तरफ रु प्रेसिडेंट को तरफ रु ऑन बिहाफ ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया राइट तापर क्वेश्चन कोछि सीएचबी का नी ऑडिटर दिस फंड म कहि दम सीएचबी तीन टा धारा फंड को ऑडिट करि पाले तापर आछि इट इज इन द नेचर ऑफ एन इंप्रेस्ड देखो ए जो कंटिजेंसी फंड ये नेचर रे बुक रे किमि लिखा आछि संविधान रे दैट इज इंप्रेस्ड इंप्रेस्ड माने मनी मेंटेन फॉर ए स्पेसिफिक पर्पस जदी उटा निर्दिष्ट कारण पई उटा टंका बाहर निर्दिष्ट कारण पर्टिकुलर एक पे खर्च निर्दिष्ट कारण पई टंका बाहर करी खर्च करा जीव तबे इट इज ए नेचर ऑफ इंप्रेस्ड सेटा कहा जाउची मनी मेंटेन फॉर ए स्पेसिफिक पर्पस निर्दिष्ट पर्पस पाई तबे कथन कोची अकॉर्डिंगली पार्लियामेंट एनएक्टेड द कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया एक्ट 1950 रे पार्लियामेंट एमती उटा फंड को एनाक्ट करथला ये गला तमर अकाउंट यूनियन बजट भितरे ये होची आउ त बहुत कथा ता भितरे अछि ए सम तमर जति रिक्वायरमेंट अछि सेति कथा म एठी कहि देली एबे आसीबा तमकु जो क्वेश्चन मु देइछि से क्वेश्चन टा को बुझै दउछि आंसर टा मते कमेंट रे पठेबो क्वेश्चन नंबर 1 फॉर हाउ लॉन्ग ए जॉइंट सिटिंग ऑफ बोथ द हाउस ऑफ पार्लियामेंट मे बी कन्वेंड टू कंसीडर ए बिल which was passed by one house and pending in other another house se kahuchi gote bill gote house re pass he jai chi aro house re jai ki padi ki rahi chi bill ta sethi padi ki rahi chi se question re pacharu chi for how long a joint sitting of both house tebe president emiti kete din apeksha karibe ba kete din mane bill ta mane kar lok sabha rajya sabha jai chi rajya sabha re bill ta padi ki achi से बिल टाइम दी केते दिन पड़ी की रहिला परे राष्ट्रपति जॉइंट सेशन डाकिबे जे बिल तार पब्लिक इंपोर्टेंस अछि सॉल्व हे पारुनी बिल टा मने करो लोकसभा रु जाई छी राज्यसभा रे पड़ी की अछि ते राष्ट्रपति केते दिन अपेक्षा करी के आंसर अछि केते 1 मंथ 2 मंथ 3 मंथ 6 मंथ तबे राष्ट्रपति मासे अपेक्षा करिवे ना 2 मास अपेक्षा करिवे ना 3 मास ना 6 मास अपेक्षा करिवे ता परे से से बाध्य की कोन करिवे जॉइंट सेशन डाकिबे त से जॉइंट सेशन डाकिया पई से केते मास अपेक्षा करिवे बिलटा गोटे हासु जाई की आ गोटे हाउस रे पड़ी की रहिच गोला से गोटे क्वेश्चन तबरे आसी दी लोकसभा सेक्रेटरी है हमर जो लोकसभा जो सेक्रेटरी टा आछ पूरा लोकसभा सेक्रेटरी टा सेक्रेटरी कम संड डायरेक्ट सुपरविजन ता से जो सेक्रेटरी टा को किए चलाए कहां सुपरविजन रे ए जो हमर लोकसभा सेक्रेटरी टा चले ऑप्शन होची होम अफेयर्स नंबर 2 पार्लियामेंटरी अफेयर्स नंबर 3 पीएम ऑफिस नंबर 4 स्पीकर राइट द लास्ट क्वेश्चन इज हु चूजेस किए पसंद करंती ए मेंबर ऑफ द काउंसिल ऑफ स्टेट्स टू बी इट्स डेप्युटी चेयरमैन ता माने राज्यसभा रे जो मेंबर माने अछंती हु चूजेस ए मेंबर ऑफ द काउंसिल ऑफ स्टेट्स काउंसिल ऑफ स्टेट्स कोटा राज्यसभा टा से जो काउंसिल ऑफ स्टेट्स हां तार जो डेप्युटी चेयरमैन काउंसिल ऑफ स्टेट रो राज्यसभा डेप्युटी चेयरमैन तांकू किए चॉइस करंती ऑप्शन देछि मु प्रेसिडेंट पीएम यूनियन मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट्री अफेयर्स डी रे काउंसिल ऑफ स्टेट्स तमे तीन टा आंसर को कमेंट रे पठाइबो सो इफ यू लाइक माय वीडियो लाइक इट शेयर इट सब्सक्राइब इट थैंक यू